एक छोटा सा अंडा और सामने जहरीला सांप। जंगल में नदी के किनारे एक पेड़ पर एक चिड़िया रहती थी। उसके घोंसले में 2 प्यारे अंडे थे। एक दिन वो दाना ढूंढने गई, तभी तेज तूफान आया और एक अंडा घोंसले से गिरकर नदी में बह गया। जब माँ चिड़िया वापस आई तो एक अंडा गायब था। वो रोते हुए उसे हर जगह ढूंढने लगी। नदी में बहता हुआ वो अंडा एक चंदन के पेड़ के पास रुक गया। तभी वहां से एक बड़ा जहरीला सांप निकला और अंडा खाने ही वाला था। तभी माँ चिड़िया वहां पहुंच गई। उसने बिना डरे सांप पर हमला कर दिया और अपने बच्चे को बचा लिया। जब वो अंडा घोंसले में लाई, कुछ देर बाद उसमें से एक छोटा सा चूजा बाहर आया। लेकिन छोटा चूजा रोने लगा क्योंकि उसकी माँ की इस बहादुरी के लिए किसी ने भी लाइक नहीं किया।